यहाँ से हमारा गांव है। और हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, प्रणाम। कैसे हो? आशा करता हूँ कि आप लोग बढ़िया होंगे। आज की एक और वीडियो में आपका स्वागत है देवभूमि उत्तराखंड के इन सुंदर से पहाड़ों से। और आज की वीडियो की स्टार्टिंग कर रहा हूँ मैं अपने गांव से। और अभी हूँ मैं अपने घर के छत के ऊपर। और आज जैसी सुबह उठा तो देखा तो बाहर बारिश लगी हुई थी। और इस तरह से आज कुछ पहाड़ों का नज़ारा है। इस तरह से देख सकते हो आप। ये हमारा झंडी टॉप है ऊपर। और ये हमारे घर से कितना सुंदर नज़ारा दिखाई दे रहा है सामने वाले गाँवों का। और ये गांव का चौतरा है। और इस तरह से हमारा गांव है। और सुंदर सा गांव है रतौली गांव, जो पड़ता है हमारे टिहरी गढ़वाल में। ये हमारे गांव का पानी का धारा है, ये वाला। ये पर्चे। ये हमारे गांव का काली मंदिर है। दर्शन कर लो आप लोग। माँ काली आप सबकी इच्छा पूर्ण करे। ये इस गांव वालों के खेत हैं इस तरफ सारे। सामने वाले पहाड़ों पे बादल लगे हुए हैं चारों तरफ। ये हमारे गांव का चौतरा और उसका आंगन। और अब हमारे सगवाड़े में सब्जी भी ख़त्म हो चुकी है। एक लगी हुई है ये वाली लौकी। लौकी आजकल नहीं खाते हैं क्योंकि पितृपक्ष चल रहा है। पितृपक्ष में लौकी का सेवन नहीं करते हैं पहाड़ों में। अन्य जगह का मेरे को पता नहीं है, और लेकिन यहाँ पर नहीं करते हैं। दोस्तों, मेरी भी तैयारी हो चुकी है चलने की, और हम भी निकल चुके हैं। और बादल कुछ इस तरह से चल रहे हैं स्लो मौसम में पहाड़ों की तरफ। ये गाड़ी आ रही है स्कूल की। ये देखिए, ये झंडी टॉप है हमारा। झंडी टॉप में बादल लगे हुए हैं। और मान्यताओं के आधार पर यहाँ पर मांत्रियों का मंदिर है झंडी टॉप में। और बीर सिंह रावत जी हैं, इनकी भी तैयारी हो चुकी है साथ में चलने की। ये भी निकलने वाले हैं। चलो जी, हम भी निकल चुके हैं। और आज तैयारी है नीचे वाले रास्ते से जाने की। आज पैदल वाले रास्ते से नहीं जा रहा हूँ, आज नीचे की तरफ से जा रहा हूँ गाड़ी से। और अब पहुँच चुका हूँ मैं गांव वाली सड़क में नीचे। और हमारे साथ जा रहे हैं ये रोजी, यारे पीछे से। और अब हम पहुँच चुके हैं सड़क में। और इधर का माहौल कुछ इस तरह से है। ये हमारे साथ राव जी आ रहे हैं।
चलेंगे। वही रोज तैयारी चले तब। पूरा अंधेरा अंधेरा हो चुका है, चारों तरफ से पूरी पहाड़ियों पर बादल गिर चुका है इस तरह से। जयकार जयकार नहीं लगी ओणा को तो और उड़ो पट्टा डर लगनी तरके तो और उड़ता है ना। कैसे यार तुम्हारी हवा। हाँ ये आप इनकी भी तैयारी हो चुकी है चलने की और ये भी निकलने के उसमें है। मजबूत हो जा रही तू होता रहेगा नहीं। दोस्तों अभी आ रखे हैं हम सामने की तरफ घूमने के लिए और पहाड़ों में अभी मौसम सुबह तक तो ख़राब था और लेकिन अभी अब थोड़ा थोड़ा ठीक लग रहा है क्योंकि कहीं कहीं धूप दिखाई दे रही है सामने की तरफ। वैसे तो बादल लगे हुए हैं उस साइड भी, इस तरह से है कुछ। अभी ये धूप भी दिखाई दे रही है यहाँ से। नीचे की साइड भी कुछ इस तरह से है और सामने वाली पहाड़ी पे भी बादल लगे हुए हैं। ये प्रीति ये आ रखे थे हमारे साथ घूमने के लिए और यहाँ से कुछ इस तरह का नज़ारा है। चारों तरफ मीनारों की चहकने की आवाज़ आ रही है, सुन सकते हो आप। ये वाले गांव कुछ इस तरह से हैं। यहाँ बादल लगे हुए हैं सामने और आजकल निनारों की चहकने की आवाज़ कुछ ज़्यादा ही आ रही है, आप सुन सकते हैं। दोस्तों अभी बज रही है शाम की 6:30 और मौसम भी साफ़ हो चुका है और नज़ारा अभी इस तरह से है क्योंकि पूरा मौसम साफ़ हो चुका है। देख सकते हो आप, इस तरह से मौसम साफ़ हो चुका है। इस तरह से चमक रही है पहाड़ियाँ। ये झंडी टॉप है हमारा। कितना सुंदर नज़ारा दिखाई दे रहा है यहाँ से पहाड़ों का। आसमान में लालिमा लगी हुई है और टाइम हो रहा है अभी 7। दोस्तों मैं भी घर के लिए निकल चुका हूँ और अभी हूँ मैं रास्ते में, रास्ता लगा हुआ हूँ क्योंकि अंधेरा भी हो ही चुका है। आज थोड़ा जल्दी निकल रहा हूँ मैं घर के लिए क्योंकि पूरे रास्ते भी अब साफ हो ही चुके हैं। चलो निकलते हैं जल्दी जल्दी टाइम से घर। दोस्तों मैं भी पहुँच चुका हूँ अपने गांव के चौतरे में और मेरे घर को यहीं पे पास में। मैं जा रहा हूँ चौतरे के ऊपर थोड़ी देर के लिए। ये प्रवेश कर चुका हूँ मैं अपने गांव के चौतरे में और यहाँ से गांव का दृश्य कुछ इस तरह से है। ये दूर दूर तक जितनी भी लाइटें दिखाई दे रही है सब गांव वालों की अपनी बसे हुए हैं इधर दूर दूर तक। और आज की वीडियो का समापन भी मैं यहीं पे करता हूँ। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।